नमस्कार, मैं हूं होशांग और मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज जो डिश हम बनाने जा रहे हैं या जो रेसिपी मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, उसके पीछे बहुत सारी कहानियां हैं। कोई कहता है कि 65 गांव के मसाले या 65 विलेजेस के मसाले लाके इस डिश को पहली बार बनाया गया। कोई यहाँ तक कहता है कि 65 शेफ्स या 65 शेफ्स के रेसिपीज़ को मिला के ये डिश रेडी की गई। पर बहुत सारी स्टोरीज़ हैं, पर रियलिटी में ये डिश पहली बार बुहारी होटल चेन्नई में बनी थी 1965 को। मैं बात कर रहा हूँ चिकन 65 की। ये डिश चेन्नई से आती है और इसमें बहुत सारी फ्लेवर है। चलिए जल्दी से चलते हैं और बनाते हैं ये वर्ल्ड क्लास फ्राइड चिकन डिश जो अभी पूरी दुनिया में फेमस है और हर इंडियन रेस्टोरेंट में पाई जाती है, चिकन 65। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन दबा के सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरे तरफ से कोई अपडेट ना छूट जाए। तो जल्दी से चलते हैं और बनाते हैं चिकन 65।